आ जाओ, चल रहे हैं ऊपर। ये फ्लावर देखो कितने अच्छे अच्छे हैं, है ना? क्या क्या? ना शिवा नहीं आई, क्या पता क्यों। अरे मैंने सोचा ये येलो येलो फ्लावर है, ये देखो भाई कितने अच्छे। चलो भाई ऊपर चलो तो फिर, चलो चलो चलो। शिवा नहीं आई, उसको भी खांसी है ना, इसलिए नहीं आई। चलो दिन छुट गया, देखो सूरज अस्त हो गया। नहीं बेटा, हाथ नहीं मारते मिट्टी में। चलो चलो, खांसी हो रखी है तेरे को, चल। नहीं क्या थी? ले चलो अब स्कूटी पे ले चलो, चलो। हाँ चलो।